सदियों ये ज़माना मिस्टर विशाल जी, कोई आपसे बात करना चाहता है। तेरी बेवफाई मिस्टर विशाल जी, कोई आपसे बात करना चाहता है। मिस्टर विशाल जी, कोई आपसे बात करना चाहता है। मिस्टर विशाल चाहता है। तेरी बेवफाई मिस्टर विशाल जी, कोई आपसे बात करना चाहता है। मिस्टर विशाल जी, कोई आपसे बात करना चाहता है।